अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपकी खिदमत में अपने माशाल्लाह कैटल फार्म खान बेला तहसील लियाकतपुर ज़िला रहीमयार खान की एक ऐसी बछड़ी की वीडियो पेश करने जा रहा हूं जो परसों यानी 2 दिन पहले पैदा हुई है। इसकी माँ जो है वो ब्राह्मण है और ये जो सीमन है या जो बुल है वो पिंक नोज़ वाला है। मुझे यकीन है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। आप वीडियो देखें और फिर मुझे दें इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।